धुल गया फिल्टर, धुल गया। लो ये हमारे दुकान का नियाज फॉलो करना। वो जाली साफ कर रहा है लड़का। जाली साफ करने के बाद हम फिल्टर लगाएंगे। राम राम भाइयों, मेरी दुकान है, ये मेरे लड़के हैं बेचारे काम कर रहे हैं। वो देखो ये रहा एक लड़का, ये बुल्ली प्रधान है, ऑयल के डब्बे नहीं छोड़ते थे, तो वो फिल्टर साफ कर रहा है। वो जा रहा धुलाई पे। भाई फिल्टर साफ हो गया क्या? दिखाना यार। हाँ, साफ हो गया। अभी से कैसे लगाएंगे हमें दिखाना। लगाओ लगाओ। धुलाई कर, जा तो रही है, हमें तो पता है जा रही है। ये लग गया फिल्टर क्या? गया फिल्टर अंदर, ये लग गया हमारा फिल्टर। अरे ऐसे बोली तो आवाज़ सही होगी। आवाज़ सही बताओ भाई, आवाज़ सही होगी। देखो मिसिंग ख़त्म कर दी लड़के ना।